अस्सलाम वालेकुम गाइस। अब आज तो मैं जिस गाड़ी के बारे में आपको बताऊंगा वो गाड़ी है मॉन्स्टर मैश है। और ये फुल मेंटेनेंस, इसकी स्पीड है 895 पर आवर एंड ये पूरी मेंटेन। और ये इसकी फ्रंट 4 लाइट्स हैं और टॉप है, और ये दो फ्रंट लाइट हैं, और ये ऐसी है। इसको आप अगर चलाना चाहें तो आप इसको किसी पार्क में चलाएं, आप पूरे भीड़ में ना चलाएं। इस पर इसको डैमेज हो सकता है, और ये व्हील बहुत नाजुक है, यहाँ से टूट भी सकता है ये। प्लीज टर्न ऑन द पावर स्विच एंड अनेबल द बैटरी कनेक्ट आफ्टर यू। ओके, और ये इसकी बस फॉलो द इंस्ट्रक्शन। आपको रूल फॉलो करने चाहिए। और ये इसकी 2 बैटरी हैं, एक बैटरी ये है और एक बैटरी मैंने गाड़ी में लगाई थी जो मैंने आपको चला के दिखाई है पूरी गाड़ी। और ये एक्स्ट्रा व्हील अगर आप इसको यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका ये व्हील टूटा तो ये इस जगह का अगर ये हिस्सा टूट गया तो आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। ओके, और इसका ये चार्जर है, ये 3 घंटे चार्ज होगी, और सिर्फ आप इसको इंजॉय कर सकते हैं सिर्फ 10 मिनट तक। ये आपको सिर्फ 10 मिनट तक ड्राइव देगी। और इसके अंदर हैवी मोटर लगी हुई, ये इसका वेट जो है वो इस मोटर की वजह से है। ये एक बंदा बैठा है, सिर्फ स्टाइल के लिए बैठा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये एक बैटरी इधर लगी हुई है। ये इसके जंपर्स हैं, ये इसके जो आपको दिखाया था चला के। इसकी स्पीड बहुत अच्छी है। आप इसका रिमोट देखें, ये रिमोट है, आप चला सकते हैं। ये व्हील है, ये मूव एंगल करेगी, ये आगे ये पीछे। ये इसका स्टीयरिंग एक जगह रखने की। ये इसकी स्पीड फुल एंड मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये हमने ऑन की, अभी इसकी स्पीड हल्की करी, अब हमने इसकी स्पीड तेज़ की तो इतना चल लिया, इतना चल लिया। अब हम इसकी स्पीड फुल करेंगे तो ये इसकी स्पीड ये है। फिर आहिस्ता आहिस्ता अगर आप इसको यूँ करते रहेंगे तो इसकी स्पीड तेज होती रहेगी। per hour and you can see this is a jumper and I am driving। मैं आपको अभी चला के दिखाता हूँ, देखें ये चलिए। इसको आप चलाएं, इसको बहुत मज़ा आएगा। अगर आप इसको ऑनलाइन बाय करेंगे तो आपको 8000 पे करने पड़ेंगे, तब आपको ये गाड़ी मिलेगी, और होम डिलीवरी है। अगर आप जाके लेके जाना, ये देखें कि आप ये गाड़ी उड़ भी सकती है। देखें, ये अगर आप रात के टाइम चलाएं तो आपको रात के टाइम भी आपको मैं दिखा सकता हूँ कि रात के टाइम भी कैसी चलेगी। रात के टाइम देखिए इसकी रोशनी भी जा रही है, ये देखें, ये देखें। आप इस वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, एंड आप इसको लाइक्स और व्यूज भी देखिए और शेयर भी कीजिएगा, एंड हैव फन। गुड बाय।